प्रयागराज यमुनानगर के थाना घूरपुर कर्मा चौकी क्षेत्र के हथीगन गांव में शनिवार को किशोर का शव मिलने के बाद लगातार 3 घंटे तक चक्का जाम किया गया। रविवार को भी परिजनों में भारी आक्रोश देखा गया। लोग मृत किशोर साहिल की हत्यारों को गिरफ्तार व खुलासे को लेकर काफी गुस्से में दिखे। परिजन व ग्रामीणों ने मामले में आरोपियों के विरुद्ध कार्रवाई की मांग की। रविवार को भी गांव में पुलिस तैनात रही। पोस्टमार्टम के बाद शाम को किशोर का शव गांव पहुंचा तो लोगों का आक्रोश बढ़ गया। प्रयागराज की सांसद डॉक्टर रीता बहुगुणा जोशी रविवार को हथीगन गांव पहुंची और पीड़ित परिवार को ढांढस बंधाया। उन्होंने कहा कि बहुत ही जल्द हत्यारोपियों को गिरफ्तार किया जाएगा। उन्होंने पुलिस अधिकारियों से भी इस विषय में बात की और इस बीच पुलिस ने पूछताछ के लिए गांव के कुछ युवकों को गिरफ्तार किया है। वहीं पुलिस का ये दावा है कि जल्द ही हत्या का खुलासा कर दिया जाएगा और आरोपियों के विरुद्ध विधिक कार्रवाई की जाए। हमने चक्का जाम किया, कुछ कार्रवाई चल रही है, पर हमें ना अगर पोस्टमार्टम लाश आ जाएगी यहाँ, अगर जब तक मुजरिम का पता नहीं चलेगा उस वक्त तक हम चक्का जाम कर ही रहेंगे। पुलिस से बातचीत करने पे पुलिस क्या आश्वासन दे रही है आपको? कुछ नहीं दे रही है। क्या बताया जा रहा है? आज 3 दिन हो गया, जिस दिन बच्चा गायब हुआ उस दिन घूरपुरा थाना में पुलिस रिपोर्ट लिखाई गई थी, कुछ नहीं कार्रवाई हुई है। जब कल चक्का जाम हुआ तब पुलिस आके कुछ रात में कुछ सुनवाई की है, उसके बाद अभी तक कुछ पता ही नहीं चल रहा है। आप लोग क्या चाहते हैं मीडिया? हम लोग चाहते हैं जिस बच्चे के कातिल हुआ है उस बच्चे को जो गुनाहगार है वो सामने मिले, और जब तक वो नहीं मिलेगा ना तब तक हम लोग चक्का जाम करे रहेंगे और लाश जाने नहीं देंगे। बच्चे को जानती है, बच्चा इतना होशियार था, अगर कोई भी होता वो बच्चा अपने बचाव के लिए उसने बहुत कोशिश की, मगर उसमें 4-5 लोग अगर मिल गए हैं तो बच्चा अकेले क्या कर सकता है। हमारा कहना यही है सर कि जैसे इस गरीब औरत की बच्चा मारा गया, 12-13 साल आदमी किस तरह बच्चा पालता है, आप अच्छी तरह से आप लोग जान रहे हैं सर। हमको ना फोटो खिंचाना ना हमको कुछ, हम रियल बात कहने वाले हैं सर। जिस इस गरीब औरत का बच्चा मारा गया, हम चाहते हैं उस कातिल को भी उसी तरह सजा मिलना चाहिए। नहीं तो जैसे अगर नहीं कोई सुनवाई होगी तो मैं यही चक्का जाम करूंगी और SDM ऑफिस में SO ऑफिस सब जगह में जाऊंगी। उसी दिन जिस दिन बच्चा 8 बजे रात गायब हुआ उसी दिन कंप्लेंट किया गया है, रात भर ढूंढा गया, नहीं मिला गया। उसके बाद भी इस गरीब औरत का नहीं सुनवाई दिया। ये लोग कई बार थाने गए हैं, इनसे बोला गया आपका बच्चा कहीं खेल कूद रहा होगा वो आ जाएगा। पालिका पुलिस वाले कार्रवाई नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनको गड्डी मिल चुकी है। इस गरीब की सुनवाई नहीं होगी, अगर यहाँ नहीं सुनवाई होगी तो मैं योगी के पास लेटर भेजूंगी। पहले तो मैं SSP आप ही घेराव कर लूंगी। अगर अभी बॉडी आती है, अगर मेरी कोई भी सुनवाई अभी तक नहीं हो पाएगी तो उसके बाद मैं जानती हूँ चक्का जाम कर दूंगी और मैं बॉडी नहीं जाने दूंगी जब तक इनको इंसाफ नहीं मिलेगा। ना ही हमको रुपया चाहिए ना हमको पैसा चाहिए। जैसे मेरे बच्चे की जान गई है वैसे हम चाहते हैं उसके फांसी की सजा होनी चाहिए।